आज जैसे ही ट्रैक्टर स्टार्ट करा तो देखा ट्रैक्टर चल तो पड़ा, पानी भी उठा दिया, पर इसने बहुत ज्यादा धुआं देना स्टार्ट कर दिया। पानी तो ठीक से चल रहा था पर ट्रैक्टर को देखकर मन उदास हो रहा था, इसलिए हमने मिस्त्री को बुलाने का फैसला किया। और ट्रैक्टर का धुआं देखकर मिस्त्री साहब भी हैरान रह गए, इसलिए इन्होंने अपने पार्टनर को फोन कर दिया। मिस्त्री साहब के पार्टनर को भी कुछ समझ नहीं आया, इसलिए उन्होंने अपने पार्टनर को फोन कर दिया। पापा जी और तीनों मिस्त्री बैठकर अल्टरनेटर ट्रैक्टर और पंप वाले मिस्त्रियों ने लगाया हिसाब कि आखिर खराब क्या है, और दोनों मिस्त्री अपनी बहस कर रहे थे कि हमारे सामान में कोई दिक्कत नहीं है, आपके ही मोटर में दिक्कत है। सब चेक करने के बाद पता चला कि ट्रैक्टर के नोजल में दिक्कत है, जो हमने एक मिस्त्री से बनवाई थी।